أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم صادق، جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ ہم نے یہ کورس شروع کیا ہے انفارمیشن لائبریری اینڈ سوسائٹی، اور یہ اسی کریکولم سے ہم نے ایکسٹریکٹ کیا ہوا، جس کا لیکچر نمبر 8 ہے انفارمیشن پالیسی. انفارمیشن پالیسی کیا ہے؟ یہ 8 سلائڈز ہے جس میں جو نے لائبریری کی، اور انفارمیشن پالیسی کے ساتھ یہ ہے کہ انفارمیشن کیا ہے، پالیسی کیا ہے، اور لائبریری میں اس کا کیا رول ہے، اس کو انشاءاللہ ہم ایکسپلین کریں گے. سو اسٹے ود اس. سو لیٹس اسٹارٹ فرام دا ویری فرسٹ سلائیڈ، دیٹ واٹ از انفارمیشن پالیسی. اسکول آف لائبریری اینڈ انفارمیشن اینڈ لائبریری سائنس سیلز ایٹ دا یونائٹیڈ اسٹیٹس ڈیفائن انفارمیشن پالیسی ایز دا سیٹ آف رولس فارمل اینڈ انفارمل دیٹ ڈائریکٹلی ریسٹرکٹ، انکریج اور ادر وائز شیپ فلوز آف انفارمیشن. انفارمیشن پالیسی انکلوڈس لٹریسی، پرائیویٹائزیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن آف گورنمنٹ انفارمیشن، فریڈم آف انفارمیشن ایکسس، پروٹیکشن آف پرسنل پرائیویسی، انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس اینڈ دی لائک. سیلز جو کہ یونائٹیڈ اسٹیٹس میں ایک اسکول ہے جس کا نام ہے اسکول آف لائبریری اینڈ انفارمیشن سائنس. انفارمیشن پالیسی کو ڈیفائن کیا ہے کہ وہ ایک رولز ہے جو کہ فارمل اور انفارمل ہے، اور وہ انکریج کرتی، ریسٹرکٹ بھی کرتی ہے تاکہ انفارمیشن کا جو فلو ہے وہ کس طریقے سے ہو. اس کے لیے لٹریسی پہلا شرط ہے، پرائیویٹائزیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن آف گورنمنٹ انفارمیشن. مثال کے طور گورنمنٹ انفارمیشن ہوتی ہے تو وہ ریسٹرکٹ ہوتی ہے، تو اس کو پھر طریقے سے کیسے چلانے کو اس کو ریسرچ کے لیے استعمال کیا جائے یا شیئرنگ پرپز کے لیے استعمال کیا جائے. فریڈم آف انفارمیشن ایکسس، اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کے پاس جو انفارمیشن ہو وہ ایکوٹی بیسس پہ ہو، جس کی ایکسس ہر کسی کو جو نا آزادی ہو. پروٹیکشن آف پرسنل پرائیویسی، اس سے مراد یہ کہ آتھر یا اونر جنہوں نے انفارمیشن بنائی ہوئی اس کو پروٹیکٹ کیا جائے. انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس، جیسے آپ کو پتا ہے کہ آترس کی، اونرس کی، ایڈیٹر کی، پروڈیوسرس کی بنائی گئی انفارمیشن یا چیزیں، ان کو آپ پراپرٹی رائٹ دے دیتے کہ انہوں نے جو محنت کی ہوئی اس کو پروٹیکٹ بھی کریں، ساتھ ان کی جو چارجز وغیرہ بن جاتی ہے پبلشر کے حوالے سے وہ بھی شیئر کرنی چاہیے، اینڈ لائک اور اس جیسی تمام امور، یہ ساری جو ہے انفارمیشن پالیسی کے زمرے میں آ جاتی ہے. اب تھرڈ سلائڈ میں رول آف انفارمیشن پالیسی. انفارمیشن پالیسی پلے اے کروشل رول ان شیپنگ دی اویلیبلٹی، ایکسیسیبلٹی اینڈ یوز آف انفارمیشن. انفارمیشن پالیسی کا کیا ہے کہ انفارمیشن اویلیبل ہو، ایکسیسیبل ہو، اور اس کی جو یوز ہے وہ سوسائٹی کے لیے کارآمد ہو. It encompasses a set of principles, guidelines, regulations, and practices that govern the creation, dissemination, management, and preservation of information resources. Information ki jo policy hai, usme jo bunyadi cheez hai, usool hai, wo guideline hai, regulation hai, practices that govern the creation, matlab wo lae hamal jaise aap information create karte hai, disseminate karte hai, yani آگے شیئر کرتے ہیں، مینجمنٹ، اس کی مینجمنٹ کیسے کرتے ہیں، اور پریزرویشن آف انفارمیشن ریسورسز کا پریزرو کیسے کیا جاتا ہے، یعنی آرکائیو کیسے کرتے ہیں. دا رول آف انفارمیشن پالیسی از ملٹی فیسٹڈ اینڈ کین بی انڈرسٹوڈ ان ویریس کانٹیکسٹ. ان کی جو نا رول ہے اس کے مختلف جو ہے نا وہ کردار ہوتے ہیں، اور اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے جو کانٹیکس استعمال کی جاتی ہے اس میں پہلا ایک سسٹم. Information policy promote the principles of openness, transparency of and freedom of information, ensuring that individuals have equitable access to wide range of information resources. Information ki jo pehla asool hai, jo policy ka hai, wo hai access to information. Aur ye tamam individual jo society mein rehte hain, equitable access se murad ye hai ki مماثلت ہو، جس میں یہ نہیں ہے کہ کسی کو انفارمیشن کی ایکسس ہو اور کسی کو نہ ہو، ریگارڈلیس آف جیوگرافیکل لوکیشن. یہ نہیں ہے کہ ڈیولپنگ کنٹریز کو دینا ہے، ڈیولپ کو نہیں دینا. سوشیو اکنامک اسٹیٹس کسی کنٹریز کی چاہے اچھی ہو یا بری، اور ادر فیکٹرس، مطلب اس میں یہ ہے کہ ریلیجیس آسپیکٹ بھی نہ ہو، ایتھنک آسپیکٹ بھی نہ ہو، سوشیو اکنامک آسپیکٹ بھی نہ ہو، جیوگرافیکل لوکیشن بھی نہ ہو. پالیسی سچ ایز اوپن ایکسس انیشیٹو، پبلک لائبریری اینڈ گورنمنٹ ٹرانسپیرنسی لاز ایم ٹو فیسیلیٹیٹ ایکسس ٹو انفارمیشن. اچھا یہ جو گورنمنٹ اور آرگنائزیشن ہے اس کا کام کیا ہے، یا پبلک لائبریریز ہے کہ انفارمیشن کی ایکسیس دیا جائے کس پرپز کے لیے، فار ایجوکیشن پرپز کے لیے، ریسرچ پرپز کے لیے،
डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन के लिए और सिविक इंगेजमेंट के लिए। आपको जैसे कि बताया गया कि इंफॉर्मेशन या तो तालीमी मकासद के लिए शेयर करते हैं या तहकीकी मकासद के लिए या जमहूरियत के अदराक को मद्देनजर रखते हुए, या सिविक इंगेजमेंट से मुराद ये कि लोगों को इंगेजमेंट किया जाए। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स इंफॉर्मेशन पॉलिसी एस्टेब्लिश फ्रेमवर्क फॉर प्रोटेक्टिंग इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स एंड इंसेंटिवाइजिंग इनोवेशंस क्रिएटिविटी एंड नॉलेज। कॉपीराइट, पेटेंट, ट्रेडमार्क एंड लाइसेंसिंग लॉ रेगुलेट द यूज, रिप्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एंड ओनरशिप ऑफ इंटेलेक्चुअल क्रिएशंस, बैलेंसिंग द इंटरेस्ट ऑफ क्रिएटर्स, यूजर एंड सोसाइटी एट लार्ज। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कॉपी राइट हो और जो बनाने वाले ट्रेडमार्क हो या लाइसेंस हो या लॉज हो या रेगुलेशन हो, जो इस इंफॉर्मेशन को रिप्रोड्यूस करने से पहले जो नहीं तो चीज़ों को मद्देनजर रखे ताकि उसकी ओनरशिप की इंटेलेक्चुअल क्रिएशन हो, उसकी जो ना वो कोई वो वायलेशन ना हो। तो ये इसका जो रोल है इंफॉर्मेशन पॉलिसी का, इसमें हमने दो डिफाइन किया। अब अगली स्लाइड पे हम प्राइवेसी एंड डेटा प्रोटेक्शन। इंफॉर्मेशन पॉलिसी एड्रेसेस प्राइवेसी कंसर्न्स एंड सेफगार्ड इंडिविजुअल राइट टू कंट्रोल। प्राइवेसी दी जाती है, जो ओनर है या क्रिएटर है इंफॉर्मेशन क्रिएट करते हैं तो उस इंडिविजुअल को ये राइट पहुंचती है कि अपने पर्सनल डेटा को कंट्रोल करे या रिस्ट्रिक्ट करे। रेगुलेशन सच एज डेटा प्रोटेक्शन लॉज, प्राइवेसी पॉलिसीज एंड साइबर सिक्योरिटी मेजर एस्टेब्लिश स्टैंडर्ड फॉर कलेक्टिंग, स्टोरिंग, प्रोसेसिंग एंड शेयरिंग पर्सनल इंफॉर्मेशन, इंश्योरिंग डेटा प्राइवेसी एंड कॉन्फिडेंशियलिटी वाइल प्रमोटिंग ट्रस्ट एंड सिक्योरिटी इन डिजिटल एनवायरमेंट। आपको पता है कि आजकल डिजिटल एनवायरनमेंट में यहाँ पे एक चीज शेयर हो जाती है तो उसकी जो ना रूल रेगुलेशन भी वायलेट होती है। इस लिहाज से इन्होंने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, प्राइवेसी एंड डेटा प्रोटेक्शन एक्ट एक बनाया हुआ है जिसमें लोगों की इख्तियार दे देते हैं कि डेटा को कैसे कलेक्ट करता है, स्टोर करता है, प्रोसेस करते हैं, शेयर करते हैं पर्सनल इंफॉर्मेशन, और उस डेटा की प्राइवेसी को जो ना यकीनी बनाया जाए। डिजिटल डिवाइड एंड इंक्लूजन इंफॉर्मेशन पॉलिसी एम क्या एम्स है? टू ब्रिज द डिजिटल डिवाइड एंड प्रोमोट डिजिटल इंक्लूजन बाय एड्रेसिंग डिस्पैरिटीज इन इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज आईसीटी। इससे मुराद ये है कि डिजिटल डिवाइड में ये कि कुछ डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलप्ड कंट्रीज की एक्सेस में जो है ना थोड़ी सी गैप है। आजकल आपने देखा होगा कुछ चीज़ें तो ओपन एक्सेस इनिशिएटिव, लेकिन कुछ चीज़ रिस्ट्रिक्ट से अभी भी जो ना डेवलपिंग कंट्रीज जैसे पाकिस्तान को महरूम कर रखा है। तो ये डिजिटल डिवाइड एंड इंक्लूजन ये पॉलिसी जो इंफॉर्मेशन पॉलिसी में आ जाती है। नाउ पॉलिसी सच एज ब्रॉडबैंड एक्सटेंशन इनिशिएटिव, कहीं पे इंटरनेट की जो ना कमियां होती है, इंटरनेट की एक्सेस सही नहीं होती, डिजिटल लिटरेसी प्रोग्राम में सफर होता है, टेक्नोलॉजी सब्सिडी सीज टू रिड्यूस बैरियर्स टू एक्सेस एंड एम्पावर अंडर सर्व कम्युनिटीज टू पार्टिसिपेट इन डिजिटल इकोनॉमी एंड सो। डिजिटल डिवाइड से मुराद ये कि कुछ लोगों को इंटरनेट की रसाई, कुछ लोगों को उस इंफॉर्मेशन की रसाई नहीं। तो इंफॉर्मेशन पॉलिसी चाहती है कि ये इक्विटी बेस्ड हो, मतलब सबको इक्वल इंफॉर्मेशन मिल जाए, इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर ये तो बहुत ज्यादा जरूरी है। इंफॉर्मेशन पॉलिसी ड्राइव्स द डेवलपमेंट एंड मेंटेनेंस ऑफ इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्लूडिंग टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क्स, इंटरनेट कनेक्टिविटी, डिजिटल प्लेटफॉर्म एंड इंफॉर्मेशन सिस्टम। पॉलिसी रिलेटेड टू इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट रेगुलेशन स्टैंडर्ड्स एंड इंटरऑपरेबिलिटी इंश्योर्स द रिलायबिलिटी, रिजिलियंस एंड एक्सेसिबिलिटी ऑफ क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट, सोशल प्रोग्रेस एंड नेशनल सिक्योरिटी। जैसे कि आपको पता है कि इंफॉर्मेशन की एक इंफ्रास्ट्रक्चर होती है, इंफॉर्मेशन पॉलिसी का काम इसको गाइड करना, इसको डिवेलप करना, मेंटेन करना। इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या क्या चीज़ें आ जाती है? टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क है, इंटरनेट कनेक्टिविटी है, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स है, और इसी तरह इंफॉर्मेशन सिस्टम ये जिस पॉलिसी के तहत इस इंफॉर्मेशन को शेयर किए जाते हैं ताकि इसको इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए भी यूज़ करें, सोशल प्रोग्रेस के लिए भी यूज़ करें और नेशनल सिक्योरिटी के लिए भी इनको यूटिलाइज करें। अगले स्टेप भी रोल ऑफ इंफॉर्मेशन पॉलिसी है इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट एंड मैनेजमेंट। इंफॉर्मेशन पॉलिसी प्रोवाइड्स फ्रेमवर्क फॉर होल्डिंग एंड मैनेजिंग इंफॉर्मेशन एसेट्स विद इन ऑर्गेनाइजेशन, गवर्नमेंट एंड सोसाइटी। पॉलिसी रिलेटेड टू रिकॉर्ड मैनेजमेंट, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी, डेटा गवर्नेंस एंड इंफॉर्मेशन शेयरिंग एस्टेब्लिश गाइडलाइन फॉर रिस्पॉन्सिबल स्टीवर्डशिप
compliance and accountability in information management practices. The information को गवर्न करना और इसको मैनेज करने के लिए एक फ्रेमवर्क बनाई गई जिसका काम है कि ऑर्गेनाइजेशन में या गवर्नमेंट एजेंसी में या सोसाइटी में कुछ पॉलिसी ऐसी हो जिसमें जो रिकॉर्ड मैनेजमेंट की मतलब पहचान इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी का ख्याल रखे, जैसे गवर्नेंस का भी ख्याल रखे, इंफॉर्मेशन शेयरिंग ये स्टेप्स इसके तहत जो है इसको शेयर करें। इथिकल यूज ऑफ इंफॉर्मेशन, इथिकल यूज ऑफ इंफॉर्मेशन ये है कि एड्रेस इथिकल कंसिडरेशन इंफॉर्मेशन including issues such as misinformation, disinformation, digital ethics, and ethical conduct in research, non-publishing and information dissemination. अगर आप कोई रिसर्च कर रहे और आप किसी सीक्रेट डेटा को यूज कर रहे किसी से मतलब परमिशन चाहिए और ये आ जाते हैं कि आपकी इंफॉर्मेशन आप किसी का कोट करें तो डिस इंफॉर्मेशन ना हो, डिजिटल एथिक्स का भी ख्याल रखा जाए। बात यह है कि एथिकल ऑफ कंडक्ट इन रिसर्च, जब आप रिसर्च कर रहे हो तो इसमें एथिक्स को मद्देनजर रखते हुए पब्लिशिंग एंड इंफॉर्मेशन डिसमिनेशन का ख्याल रखते हुए पॉलिसी बनाई गई और इस पॉलिसी का काम है टू प्रमोट इथिकल बिहेवियर, इंटीग्रिटी एंड अकाउंटेबिलिटी इन इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस। ये नहीं है कि एक बंदा किसी की इंफॉर्मेशन कोट करे और उसे कोट किए बगैर जो है ना अपने नाम से मंसूब, फोस्टरिंग ट्रस्ट, क्रेडिबिलिटी एंड सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इन इंफॉर्मेशन इकोसिस्टम। ये इंफॉर्मेशन की इकोसिस्टम के लिए एथिकल यूज ऑफ इंफॉर्मेशन इंतहा कराम होगी। अच्छा हेरिटेज के लिए इंफॉर्मेशन पॉलिसी सपोर्ट द प्रिजर्वेशन कंजर्वेशन एंड प्रमोशन ऑफ कल्चरल हिस्टोरिकल आर्टिफैक्ट्स। आपको पता है कि जो कल्चरल आर्ट होती है तो उसको प्रिजर्व करते हैं इंक्लूडिंग लाइब्रेरीज आर्काइव म्यूजियम में, ये सारी चीजें रख जाती है। पॉलिसी रिलेटेड टू कल्चरल प्रिजर्वेशन डिजिटल आर्काइविंग एंड हेरिटेज प्रोटेक्शन ensure the safeguarding and accessibility of cultural resources for future generations. मिसाल के तौर पर एक कंट्री है या एक रीजन है उसने कल्चर या आर्ट बनाई तो उसको भी ये इंफॉर्मेशन पॉलिसी राइट दे देती है कि इनको प्रोटेक्ट करे और प्रिजर्व करे, इसको डिजिटल आर्काइव करे और हेरिटेज में रख ले, लेकिन इसकी प्रोटेक्शन बहुत ज़्यादा जरूरी है ताकि इसकी एक्सेसिबिलिटी और सेफगार्ड करे, साथ ही कि कल्चरल रिसोर्स देखे फ्यूचर जनरेशन के लिए इसको महफूज किया जाए। अब हम आ जाते हैं अगली स्लाइड में कि इंफॉर्मेशन पॉलिसी एंड लाइब्रेरी, लाइब्रेरी में इंफॉर्मेशन पॉलिसी के क्या रोल्स है। इंफॉर्मेशन पॉलिसी शेप्स द लीगल इथिकल एंड सोशल व्हिच लाइब्रेरीज ऑपरेट। लाइब्रेरी का काम क्या है, इंफॉर्मेशन पॉलिसी को मद्देनजर रखते हुए इन्फ्लुएंसिंग देयर एबिलिटी टू प्रोवाइड एक्सेस टू इंफॉर्मेशन। लाइब्रेरी का काम है एक्सेस टू इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, प्रोटेक्ट यूजर राइट, यूजर्स के राइट्स को भी प्रोटेक्ट करना, प्रमोट इंटेलेक्चुअल फ्रीडम, इंटेलेक्चुअल फ्रीडम हर किसी के लिए बगैर किसी नस्ली और मजहबी तासुब के, एंड कंट्रीब्यूट टू एजुकेशन और इसका काम है एजुकेशन में कंट्रीब्यूशन करना, रिसर्च में भी और कम्युनिटी डेवलपमेंट में भी, लाइब्रेरी का बढ़िया हम रोल अदा करें। बाय एडुकेटिंग फॉर पॉलिसीज दैट सपोर्ट दीज ऑब्जेक्टिव लाइब्रेरी प्ले अ वाइटल रोल इन एडवांसिंग द पब्लिक गुड एंड फोस्टरिंग इन इंफॉर्म्ड एम्पावर्ड एंड इंक्लूसिव सोसाइटी। हाँ, यहाँ पे जो है ना लाइब्रेरी का जो पहला काम है कि एक इन्फॉर्म सोसाइटी को क्रिएट करना और वो एम्पावर्ड हो किस चीज़ से, एक इंटेलेक्चुअल सोसाइटी हो जिसको इंफॉर्मेशन की, तो कुछ ऐसी चीज़ें जो लाइब्रेरी के जुम्मे में आ जाती है एक्सेस टू इंफॉर्मेशन है, जैसे कि आपको बताया कि एक्सेस टू इंफॉर्मेशन पॉलिसी इंश्योर दैट लाइब्रेरी अडेयर टू प्रिंसिपल्स ऑफ इंटेलेक्चुअल फ्रीडम एंड प्रोवाइड इक्विटेबल एक्सेस टू इंफॉर्मेशन ऑफ ऑल यूजर। पॉलिसी में गवर्न लाइब्रेरी कलेक्शन censorship issues and the right to access government information, ensuring that library serves as bastions of free of expression and democracy. आपको पता है कि लाइब्रेरी का बनाना एक डेमोक्रेसी के तहत है जिसकी रसाई जो ना हर किसी के लिए बगैर किसी नस्ली इलाकाई और मजहबी तासुब से बालातर हो और इक्विटेबल इंफॉर्मेशन हो, कलेक्शन हो और जो भी आप लाइब्रेरी कलेक्शन डिवेलप कर रही इसमें जो ना कम्युनिटी का शेयर है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स लाइब्रेरी सबसे जो है ना इसमें अहम रोल अदा करती है कि लाइब्रेरी मस्ट नेविगेट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स प्रॉपर्टी लॉज एंड पॉलिसी गवर्न कॉपी राइट्स फेयर यूज एंड लाइसेंसिंग एग्रीमेंट। मिसाल के तौर पर आपने डिवेलप नेशन में देखा, अगर आप डिजिटल इंफॉर्मेशन की भी एक्सेस कर रहे हैं तो आप कहते हैं कि हम पब्लिशर्स से परमिशन मांगेंगे इंफॉर्मेशन पॉलिसी इन्फ्लुएंसेस ऑल लाइब्रेरी मैनेज योर कलेक्शन डिजिटाइजिंग इनिशिएटिव्स एंड कॉपीराइट कंप्लायंस एफर्ट्स।
में इंटरेस्ट कैलकुलेट पब्लिक। तो इसमें कॉपीराइट की इशू जो हमने पहले भी एक्सप्लेन की थी, लाइब्रेरीज को बहुत ज्यादा है स्ट्रिक्टली स्टूडेंट्स को, लेकिन डेवलपिंग कंट्रीज में जैसे मैंने आपको बताया एक बंदा किताब लिख के पैसा खर्च करते हैं पब्लिशर को कहते हैं, इसके बाद लोग इसकी पीडीएफ कॉपी बना के जो है फ्री में बांट देते हैं, तो ये चीज़ गलत ठीक नहीं। अब हम आ जाते हैं कि डिजिटल एक्सेस एंड इक्विटी पब्लिशिंग पॉलिसी एड्रेस डिजिटल एक्सेस एंड इक्विटी इंश्योरिंग दैट लाइब्रेरीज प्रोवाइड एक्सेस टू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर ऑल मेंबर्स ऑफ, मतलब आपके पास डिजिटल एक्सेस हो वो इक्विटी बेस पे होना चाहिए, मतलब इसकी एक्सेस यानी रसाई तमाम लोगों को मुहैया हो। पॉलिसीज में सपोर्ट इनिशिएटिव सच एज ब्रॉडबैंड एक्सपेंशन डिजिटल लिटरेसी ट्रेनिंग, मतलब आपके पास इंटरनेट की रसाई भी हो, डिजिटल लिटरेसी की ट्रेनिंग भी हो, इंक्रीजिंग प्रोग्राम टू ब्रेक द डिजिटल डिवाइड एंड प्रमोट इक्विटेबल एक्सेस टू इंफॉर्मेशन। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि IT की फील्ड से नाश्ता होते हैं, तो उसको ट्रेन करना जो है इसकी जिम्मेदारी आ गई। फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी डिक्लेयर्ड द फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एंड सपोर्ट पॉलिसी दैट प्रमोट ट्रांसपेरेंसी गवर्नमेंट अकाउंटेबिलिटी एंड एक्सेस टू पब्लिक रिकॉर्ड्स। लाइब्रेरी का काम क्या है? पब्लिक रिकॉर्ड की एक्सेस गवर्नमेंट अकाउंटेबिलिटी क्यों, उसका काम है फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन। और उसका मतलब ये कि सपोर्ट पॉलिसीज करते हैं लाइब्रेरी में वर्क विद पॉलिसी मेकर एंड एडुकेशन ग्रुप प्रोग्राम्स ओपन गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन लॉज एंड इनिशिएटिव टू प्रमोट गवर्नमेंट ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी। गवर्नमेंट के जितने रूल्स रेगुलेशन उसको फॉलो करते हैं और उसके तहत फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन देते हैं। इंफॉर्मेशन लिटरेसी एंड एजुकेशन लाइब्रेरी प्रमोट इंफॉर्मेशन लिटरेसी एंड लाइफ लॉन्ग लर्निंग एजुकेशन प्रोग्राम। इंफॉर्मेशन पॉलिसी में सपोर्ट फंडिंग फॉर लाइब्रेरी इंस्ट्रक्शन करिकुलम डेवलपमेंट एंड इनिशिएटिव टू एनहांस डिजिटल लिटरेसी स्किल्स क्रिटिकल थिंकिंग एंड इंफॉर्मेशन लिटरेसी कंप्लीट कर रही है। जैसे कि आपको बताया गया कि इंफॉर्मेशन लिटरेसी और एजुकेशन इदारों में ये बहुत ज्यादा जरूरी है, अगर आपके पास इंफॉर्मेशन और उसकी डिजिटल लिटरेसी ना हो या इंफॉर्मेशन लिटरेसी ना हो तो ये लाइब्रेरी का जो काम है उसको प्रमोट करना और ताकि ये लोगों को इंफॉर्मेशन मुहैया हो। आखिरी स्लाइड है जिसमें हमने एक्सप्लेन किया डिजिटल एक्सेस एंड इक्विटी फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एंड इंफॉर्मेशन एजुकेशन। मुझे उम्मीद है कि ये लेक्चर आपको पसंद आई होगी। मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें। अस्सलाम वालेकुम।